दिया है और थोड़ा सा कम गया है। कैसे हो रहा है ये वाला चलता है जी कौन से लोगी थे? हाँ सर होगी कस्तूरबा के सामने वाला नहीं है। पूरा चेंज करना है ये बड़ा चेंज करना है। ऐसा पेस्ट है ना 5 मिनट में सूख जाता है। 5 मिनट में। हाँ ये वाला मिलान थोड़ा देर हो गया इसको। हाँ दोनों मिक्स करके लगे मतलब टाइल्स बस आटे वाला टाइल सकता है, शीशा सकता है, बहुत चीज सकता है। ये वाला रख ले बेटा हमरो सलवा तो ये रख ले बेटा। डीजे का काम है वो अपने बनाते रहते हैं कट उठ जाता है वो अपने खोल खाल के बढ़िया वाला बोलेगा लगा घूमता था, घूमने में जाए। अच्छा घूमता भी है। हाँ हाँ जी होगा मोटर है लगा हाँ। ये सब अपने से क्या करेगी। इतना डस्ट गया ना कि जाम हो गया। अच्छा वो वाला स्विच बा है पंखवा वाला कम बेसी करे वाला रेगुलेटर बोलता है हाँ खत्म ये तो डायरेक्ट चलेगा एकदम। कुछ चल रहा है अभी 6 मिनट के रिकॉर्डिंग चल रहा है।
हो गया ऐसे रखे ना आगे। ठीक है आगे